एक स्टिग्मा है लोगों के जहन में कि पेशेंट अगर वेंटिलेटर पे जाएगा तो वापस नहीं आएगा। ये पेशेंट जब मेरे पास आए थे तो इनको बीपी नहीं था, इनको पल्स नहीं आ रही थी, पेशेंट पूरा एस्पिरेट कर चुके थे, पेशेंट को शुगर थी, पेशेंट को ब्लड प्रेशर था, पेशेंट में 2 बार हार्ट में वॉल पड़ चुके थे, पेशेंट के दिमाग में ब्लीड हो चुकी थी। ऑलरेडी वो किसी और हॉस्पिटल से एडमिट होने के बाद, डिस्चार्ज होने के बाद, तब उनकी कंडीशन ऐसी हो गई थी। मेरा इस वीडियो का सिर्फ यही की पर्पज़ था कि पेशेंट जो वेंटिलेटर पे होते हैं उन्हें बचाने के लिए वेंटिलेटर पर रखा जाता है, और पेशेंट ऐसा नहीं होता कि वेंटिलेटर पर जाएगा तो वापस नहीं आएगा। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। ये पेशेंट वेंटिलेटर से बाहर आ गए हैं और अब डिस्चार्ज हो चुके हैं। थैंक यू।